الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم صدق الله العظيم بزرگان محترم اور برادران عزیز حج کے پانچ دن کے احکامات بیان ہو رہے تھے اور اس میں بتلایا تھا کہ 10 ذی الحج کو صرف پہلے بڑے شیطان کو 11 ذی الحج کو تینوں شیطانوں کو ترتیب کے ساتھ 12 ذی الحج کو تینوں شیطانوں کو ترتیب کے ساتھ کنکریاں مارنی ہیں حجاج کو اور 13 ذی الحج کا جو دن ہے وہ حاجی کے لیے اختیاری ہے چند شرائط کے ساتھ 12 ذی الحج کو جب حاجی کنکری مارنے کے لیے چلے اور اگر عصر سے پہلے چلا ہے مغرب سے پہلے چلا ہے اور اس کی نیت یہ ہے کہ میں کنکری مار کر منا کو چھوڑ دوں گا چلا جاؤں گا تو چاہے وہ کنکریاں مغرب کے بعد لگیں اور یہ منا کو چھوڑ کر چلے جائے شریعت نے اختیار دیا جا سکتا ہے اگر اس نے نیت نہیں کی جانے کی کنکریاں مار لیں اگرچہ مغرب سے پہلے ہو یہ عمل لیکن نیت نہیں ہے جانے کی تو یہ منا میں ٹھہرے گا رات بھی گزارے گا اور 13 تاریخ کی کنکریاں زوال کے بعد مارے گا اور پھر اس کا حج مکمل ہو جائے گا ایک حاجی ایسا ہے جو ابھی تو کنکریاں ہی نہیں ماری تھی کہ 12 ذی الحج کا غروب آفتاب ہو گیا اب کنکری مارنے جاتا ہے تو اس کی نیت کا جانے کی نیت کا اعتبار نہیں ہوگا یہ نیت مغرب سے پہلے پہلے کی وہ کنکریاں مارے گا اور اس کو لازماً 13 تاریخ کو رہنا پڑے گا یہ اختیاری بھی نہیں ہے اختیاری جب ہے جب مغرب سے پہلے پہلے کنکری مارنے کے لیے چلے اور نیت کرے کہ میں منا کو چھوڑوں گا یا نہیں چھوڑوں گا انہی ایام کے چند مسائل اور پہلا یہ کہ 9 ذی الحج حجاج کے علاوہ جو غیر حجاج ہیں چاہے مکہ مکرمہ میں ہوں چاہے مکہ مکرمہ کے باہر دنیا کے کسی بھی خطے میں ہوں مسلمان سب غیر حجاج ہیں جو نہیں جا رہے سب غیر حجاج ہیں ان کے لیے 9 ذی الحج کا روزہ رکھنا مستحب ہے فرض واجب نہیں ہے مستحب ہے بڑی فضیلت ہے ایک سال کے گناہ معاف تو کوئی آدمی رکھنے کی اجازت ہے جس کو ہمت ہو رکھنا چاہیے یہ 9 ذی الحج کی تاریخ مراد ہے جس جگہ آپ موجود ہیں وہاں کے اعتبار سے کوئی آدمی یہ کہے کہ حج تو کل ہو گیا تھا ہمارے ہاں 9 ذی الحج آج ہے تو کیا ہم کل والا روزہ رکھیں یا آج والا وہ نہیں بات ہو رہی 9 ذی الحج کی بات ہو رہی ہے اور جو حجاج کرام ہیں ان پر یہ روزہ نہ رکھنا مستحب ہے یہ بھی مسئلے کی بات ہے
रख सकता है, इख्तियार है, मुस्तहब यह है कि न रखे, इसलिए कि मुशक्क़त का काम है। और आजकल ज़्यादा मुशक्क़त इसलिए कि शदीद तरीन गर्मी है, ये यहाँ नहीं वहाँ भी, यहाँ से भी ज़्यादा है शदीद तरीन गर्मी। तो अल्लाह ने पहले ही माफ़ कर दिया, भाई ये मुस्तहब है कि मत रखे, एक बात हो गई। दूसरी बात, जो हुज्जाजे किराम चाहे वो मुतमत्ते हो, चाहे कारिन हो, चाहे मुफरिद हो, उसके ऊपर एक हज की सई भी है, सफ़ा मरवा के दरमियान दौड़ना, चलना, चक्कर लगाना, जैसे उम्रे के बाद एक सई है, उम्रे के तवाफ़ के बाद सई है, इसी तरह एक हज की सई है, सब पर है, कारिन पर भी होगी, मुफरिद पर भी होगी, मुतमत्ते पर भी होगी। शरीयत ने इख्तियार दिया है कि जब 8 ज़िलहिज को ये मिना रवाना होने लगें तो उससे पहले, चाहे 7 और 8 के दरमियान रात को, चाहे 7 ज़िलहिज को, चाहे 6 ज़िलहिज को, मिना जाने से पहले पहले हज की सई ये कर लें, अभी कर लें, अहराम की हालत में होगी, ये बात जहन में रहे। कारिन का तो हो गई अहराम, मुफरिद का भी अहराम होगा, तमत्तो वाले के लिए है क्योंकि वह हज पर जाते वक्त अहराम बांधता है, तो वह अगर हज की सई चाहता है अभी करना, उसको अहराम थोड़ा वक्त से पहले बांधना पड़ेगा। और जब ये हज की सई करेगा उसके लिए फिर इसको नफली तवाफ़ भी करना पड़ेगा, इसलिए कि सई बग़ैर तवाफ़ के नहीं हो सकती। जब अहराम की हालत में है, सभी अहराम की हालत में है, और ये सई हज की करेगा तो इस्तवा हर मर्द पर लाजिम है, कंधा खोलना, ये बरहना करना, चादर बगल के नीचे से निकाल के उल्टे कंधे पर डालना, और जो सेहतमंद है उसके लिए मुस्तहब है, सुन्नत है कि वो रमल भी करें। औरतें नहीं करेंगी, मरीज़ नहीं करेगा, अगरचे नफली तवाफ़ है लेकिन बाद में सही कर रहा है ना, इसलिए। और उसी तवाफ़ में इस्तवा और रमल होता है जिसके बाद सही होती है, वरना नहीं होता। तो ये तवाफ़ कर ले, तवाफ़ के बाद सही कर ले, इख्तियार। शरीयत ने ये भी इख्तियार दिया है कि जब तवाफ़ ज़ियारत करने आए, तवाफ़ ज़ियारत के बाद सही कर ले। और तवाफ़ ज़ियारत अमूमन इन कपड़ों में होता है, अमूमन। अगर किसी ने हलक नहीं कराया या कुर्बानी नहीं की तो अहराम की हालत में होगा, उसके बाद सही कर लें। अगर अहराम की हालत में तवाफ़ ज़ियारत कर रहा है और सही भी करेगा तो उस तवाफ़ में इस्तवा और रमल भी करना पड़ेगा। और अगर इन कपड़ों में सही कर रहा है, इन कपड़ों में तवाफ़ ज़ियारत कर रहा है, तो इस्तवा तो नहीं होगा, सही बाद में कर रहा है तो रमल करना पड़ेगा, तीन चक्करों में शुरू किया और फिर उसके बाद सही कर ले। शरीयत ने इख्तियार दिया, जाने से पहले कर ले या तवाफ़ ज़ियारत के बाद कर ले। मुफरिद पर हज पे जाने से पहले सही करना अफजल है, हज की सही। मुतमत्ते और कारिन पर तवाफ़ ज़ियारत के बाद करना अफजल है, इख्तियार अपनी जगह है, अफजल ये है उसके लिए। तवाफ़ ज़ियारत फ़र्ज़ है, जिस तरह हज में तीन फ़र्ज़ हैं, अहराम बांधकर हज की नियत करना, अरफात के मैदान में अहराम हज की हालत में ज़िलहिज की 9 तारीख को वुकूफ़ करना, वुकूफ़ नहीं किया, अहराम भी बांधा था, तवाफ़ ज़ियारत भी कर लिया, हज नहीं होगा। अहराम नहीं बांधा, मैदान अरफात में चला गया, हज नहीं होगा। अहराम बांध लिया, मैदान अरफात में चला गया, तवाफ़ ज़ियारत नहीं किया, हज नहीं होगा। तीसरा फ़र्ज़ है तवाफ़ ज़ियारत, तीनों में से कोई एक छूट जाए, हज नहीं होगा। तवाफ़ ज़ियारत फ़र्ज़ है। इसका वक्त बतलाया था, नहीं बतलाया तो आप समझ लें कि ज़िलहिज की 10 तारीख को सुबह सादिक से इसका वक्त शुरू होता है और 12 ज़िलहिज के ग़ुरूब आफ्ताब तक रहता है, इसके अंदर अंदर करना है। हुज्जाज किराम हर तरह का आदमी है, बहुत से तो बड़े सुस्ती मारे होते हैं, वो तीनों दिन मीना में बैठे रहते हैं, कहते हैं 12 तारीख को रमी करके जाएंगे तो पर तवाफ़ ज़ियारत कर लेंगे,
और अगर रमी में देर हो गई करना तो तब भी पड़ेगा, मगरिब के बाद भी करना पड़ेगा 12 तारीख को, लेकिन उसके साथ दम भी देना पड़ेगा। ये भी एक मसला है। इसलिए अपने वक्त पर हर काम हो, हज दबी मुकम्मल कामिल अकमल होगा। हमारे ख्वाहिशात पर हज नहीं होगा कि मैं ऐसा कर लूँगा तो ऐसा हो जाएगा। जो शरीयत ने इख्तियार दिया उस इख्तियार को इस्तेमाल करें, अपनी तरफ से शरीयत में कोई चीज़ शामिल ना करें। ना तवाफ़ ज़ियारत मर्दों की बात आ गई ना, अब औरतों का मसला भी है। अगर कोई औरत महाना मजबूरी की हालत में है, नापाकी की हालत में है, तो वो तवाफ़ ज़ियारत मौकूफ़ करेगी, रोकेगी, चाहे 12 ज़िलहिज का ग़ुरूब आफ़ताब हो जाए। और जैसे ही पाक होगी, बग़ैर किसी ताखिर के गुसल करके, पाकी हासिल करके तवाफ़ ज़ियारत करने जाएगी। इस पर किसी किस्म का शरीयत ने कोई जुर्माना नहीं रखा, कोई दम नहीं। अगर इसने पाकी नापाकी ख़त्म होने के बाद तहारत हासिल करने में देर की, और इतनी देर की जानबूझकर कि एक नमाज का वक्त गुजर गया, ज़ोहर का वक्त था, शुरू हुआ था जमाल के बाद, असर तक था, ये वक्त गुजर गया, तो अब जो तवाफ़ ज़ियारत करेगी वो तो करना ही पड़ेगा, दम भी देना पड़ेगा। इसलिए ताखीर नहीं करनी है, फौरन ये काम करना है। और बाज़ मरतबा ऐसा होता है कि अभी हज के अय्याम ख़त्म हुए, हुज्जाज किराम की वापसी का अमल शुरू हो गया, या तो अपने वतन जाएगा या मदीना तैयबा जाएगा, और औरत अभी नापाकी की हालत में है, इसका तवाफ़ ज़ियारत नहीं हुआ, तो शरीयत का हुक्म यह है कि इसके साथ जो इसका वली है शोहर या इसका महरम है, वो पूरी तगोदो करे, सारी कोशिश करे कि अपने जाने की तारीख को आगे बढ़वाए, वतन जाने की या मदीना जाने की, सब कुछ हो सकता है, सारे काम हो जाते हैं, कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो ना होती हो, सब काम हो जाएंगी, सिर्फ पांव तोड़ने पड़ेंगे, आगे कराए, पाक हो जाए, वो तवाफ़ ज़ियारत कर ले, फिर चला जाए। और अगर बिलफर्ज़ करेगा, कोई नहीं ऐसा, लेकिन शरीयत ने बहरहाल हुक्म दिया है, अगर बिलफर्ज़ जाने की तारीख आगे नहीं होती, मौलिम कर ही नहीं रहा, ना हवाई जहाज़ का हमला आपके तारीख को बढ़ा रहा है, सारे जतन कर लिए, सारी कोशिश कर ली, सारी सिफारिशें करा ली, सब कुछ कर ली, नहीं हुआ, तो शरीयत का हुक्म यह है कि ये नापाक हालत जनाबत वाली औरत वुज़ू करके जाके तवाफ़ ज़ियारत करे। और अगर हज की सही बाकी है वो भी करे, और फिर उसके बाद, इसलिए ख़वातीन को चाहिए कि ये इख्तियारात पर अमल किया करें, खुसूसन अल्लाह ने इख्तियार दिया ना, जाने से पहले सही कर लें, बाकी की हालत में थी पहले सही करें, बाद में क्या होगा कुछ नहीं पता। तो तवाफ़ ज़ियारत नापाकी की हालत में वुज़ू करके करेगी, लेकिन शरीयत जुर्माना मांगती है इससे, वो जुर्माना दम नहीं है, दम तो उर्दू का ही दम निकालता है ना खाली, वो तो जुर्माना इतना बड़ा है कि सारे दम निकल जाते हैं। वो क्या है, ऐसा जानवर ज़िबह करेगी जिसमें 7 कुर्बानियों के हिस्से हो सकते हैं, गाय होगी या ऊँट होगा, उसको शरीयत कहती है बुदना, वो ज़िबह करे जाकर तवाफ़ ज़ियारत दुरुस्त हो जाएगा, ये शरीयत का हुक्म है। फिर जब ये हज के अय्याम और हज के अरकान मुकम्मल हो गए, तो वो हुज्जाज किराम जो मीकात से बाहर के रहने वाले हैं, हमारा मुल्क बाहर है, मदीना तैयबा मीकात से बाहर है, जो भी हैं, इनके ऊपर वापसी के वक्त तवाफ़ वदा वाजिब है, तवाफ़ वदा, तो वापसी से पहले पहले तवाफ़ वदा कर लेना चाहिए। अगर किसी ने नहीं किया और हज के बाद, हज के अय्याम के बाद जाने से पहले नफली तवाफ़ भी नहीं कर सका था,
तो शरीयत पर हुक्म दे, चला गया, वापस आए रास्ते में से, तवाफ़ वदा करे, अब मुमकिन नहीं है वापस आना, क्योंकि आप किसी के रहम करम पर होते हैं, आप अज खुद नहीं आ सकते। तवाफ़ वदा रह गया तो दम देना पड़ेगा, दम जितने भी दम देने पड़ेंगे बुदना देना पड़ेगा हद्द हरम के अंदर, यहाँ नहीं कर सकते हद्द हरम के अंदर, और जद्दा में भी नहीं कर सकते, और हद्द हरम अल्लाह की तरफ से तय है, रास्तों में जहाँ उसकी निशानी लगी है कि यहाँ से मक्का मुकर्रमा शुरू हो रहा है, हरम शुरू हो रहा है, बस ये हज़रत जिब्रील अमीन के ज़रिए से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में, फिर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में तजदीद हुई, फिर जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर नबूवत में इसकी तजदीद हुई, ये निशान अल्लाह की तरफ से उसके अंदर होगा ना। और अगर कोई तवाफ़ वदा नहीं कर सका लेकिन हज के अय्याम के बाद उसने कोई नफली तवाफ़ कर लिया था, तो नफली तवाफ़ जो आखिरी था हज के बाद, वो ख़ुद ब खुद तवाफ़ वदा में तब्दील हो जाता है। शरीयत का मसला है, कैसी आसानी है। अब ऐसी औरत जो महाना मजबूरी की हालत में है, तवाफ़ वदा नहीं करेगी, चली जाएगी, अल्लाह ने उसके ऊपर से तवाफ़ वदा को माफ़ कर दिया, उसको ये नहीं कहा कि तो इंतज़ार कर पाकी का, आप जाएं बस, तवाफ़ वदा ख़त्म उसका। ये हज के अरकान, उसके आमाल, उसके अफ़ाल, जो बात समझ में ना आए फिर पूछ लीजिएगा। हज के बाद या हज से पहले हुज्जाज किराम मदीना तय्यबा जाते हैं, जिसका जैसा प्रोग्राम हो, ये बात जहन नशीन रखिएगा, मदीना मुनव्वरा में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िरी उम्रे और हज के लिए लाजमी है, उसके बग़ैर ये हज और उम्रा कामिल मुकम्मल अकमल नहीं हो सकता, ये बात जहन में रखिएगा। बहुत मिल जाएंगे ऐसे कि मैं हज कर लिया, मदीना जाना तो फ़र्ज़ नहीं है, बहुत मिलेंगे, और अल्लाह ने जिन्हें वहाँ के इकामे नसीब फरमा रखे हैं और वो इकामों में रमज़ान में गए थे, अभी फिर चले गए दोबारा अपने वतन से, तो वहाँ हज के लिए जाते हैं, सारी गड़बड़ वो करते हैं, मीना की गड़बड़ भी वही करते हैं, 8 तारीख कहते हैं सुन्नत थोड़ी है, बस अपने घर से चले जाएंगे, कौन खेमा किराए का लेगा। अल्लाह के बंदो, सुन्नत के आगे ये माल कोई चीज़ नहीं है। अगर अल्लाह ने हज के फजीलत में से, उसके सवाब में से सुन्नत की वजह से कटौती कर दी और कुछ भी ना बचा, ये जो हम सुन्नतें पढ़ते हैं नमाज से पहले और बाद में, हदीस में आता है कि फ़राइज़ में जो कोई कमी कोताही रह जाती है खुशू खुजू के एतबार से, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये फरमाते हैं फरिश्तों से, भाई इतनी सुन्नतें भी होंगी इसकी कुछ, वो लेकर के आओ। जब लाई जाती हैं और सुन्नतें और नवाफिल होते हैं तो अल्लाह कहते हैं इसके ज़रिए से ये कमी खामी पूरी कर दो, तो और हज में कोई चीज़ रह गई और सुन्नत हमने छोड़ दी हो तो कैसे कमी खामी पूरी होगी। हज तो फिर साल में एक मर्तबा और उम्र में एक मर्तबा, इसलिए लाजमी है ये सुन्नत की पाबंदी, पकड़ लें इसको मजबूती से मुट्ठी के अंदर, सुन्नत नहीं छूटनी चाहिए। सुन्नत नहीं छूटेगी तो फ़र्ज़ भी कभी नहीं छूटेगा। हमारे हज़रत क़ारी साहब, मेरे जद्द अमजद रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, जो सुन्नतें छोड़ने का आदी हो जाता है ना, सुन्नतें छोड़ने का, फिर एक वक्त ऐसा आता है उससे फ़राइज़ भी छूटते हैं। पहली सीढ़ी है ये, पहली सीढ़ी, और फ़राइज़ छूटते हैं तो फिर सब चीज़ छूट गई, इसलिए सुन्नतों को पकड़ें। कहने वाले कहते हैं कि जी वो मदीना तय्यबा जाना फ़र्ज तो नहीं है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हदीस सुनाता हूँ मैं, कितनी सख्त वईद बयान फरमाई, इसलिए मैं कहता हूँ कि वाजिब है मदीना जाना, ज़रूर जाए, न जाएगा हज के अरकान में से कोताही हो जाएगी ना। आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो हज के लिए आए और हज पे आने के बाद मेरी कब्र पर न आए, बड़ा बदबخت है, बड़ा बदबخت है। अरबी के लफ्ज़ का तर्जुमा बदबخت, बदबخت किसे कहते हैं, जिसके अंदर खैर न हो। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं, बड़ा नपतुला जुमला फरमाया है, ज़्यादा इससे भी सख्त बात कह सकते थे, लेकिन बदबخت खैर नहीं है तो कुछ भी नहीं है, इसलिए भाई मदीने जाना वाजिब है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो
हज करने आता है और फिर मेरे पास हाजिरी देता है। हम तो दुआएं करते हैं ना यहाँ पे, अल्लाह हमें हुजूर अलैहिस्सलाम की शफ़ात मैसर फरमा दे, सब दुआ करते हैं, सबको चाहिए शफ़ात। और हुजूर अलैहिस्सलाम ऐसा नुस्खा बता रहे हैं, जो हज करने आता है और आके मेरे पास हाजिरी देता है, सलाम पेश करने आता है, तो हुजूर अलैहिस्सलाम की शफ़ात भी उसके लिए होती है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो वहाँ आकर मुझे सलाम करता है मैं उसको ख़ुद सुनता हूँ और सुनने के बाद उसको जवाब देता हूँ। अभी जो मैंने आयत तिलावत की खुतबे में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तरफ़ऊ अस्वातकुम फ़ौक़ा सौति नबी, ए ईमान वालो अपनी आवाज़ों को नबी की आवाज़ से ऊँची मत करो, अंतहबत अमालुकुम वअंतुम ला तशुरून, अगर तुमने ऐसा किया तो ख़तरा इस बात का है कि तुम्हारी नेकियां ज़ाय हो जाएंगी और तुम्हें इसका शुरूर भी नहीं होगा कि ज़ाय हो गई। इसलिए वहाँ के अदब एहतराम की तौफीक अल्लाह से मांगिए और अदब एहतराम की पूरी कोशिश कीजिए। बाकी इंशाअल्लाह आइंदे जुमे अर्ज़ किया जाएगा। और ये भी याद रखिए कि कारिन जिसने क़िरान का अहराम बांधा हो और दूसरे मुतमत्ते जिसने उम्रा किया हो और वो कारीन वाले से कहता है मेरे बाल काट दो, ये नहीं कर सकता। ये मसला मैंने पिछले जुमे ही बतलाया था, आप ऐसा ना कीजिएगा। कारीन वाला कारीन के अहरा बाल काटता है तो वो भी उस सूरत में कि जब दोनों के आमाल पूरे हो चुके हों। इसलिए कारीन वाला मुफरिद के भी नहीं काटेगा, मुतमत्ते के भी नहीं काटेगा। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।